जय जगन्नाथ मु अम्लान नायक आसंतु नजर पकाइबा आज सारा दिन सबुठ बड़ खबर उपरे भिडियोटी को निश्चित शेष जाए देखा सहित आपण मान एरिया मानक कौन बड़ खबर अच्छी निहाती कमेंट माध्यम जनातु वीडियो भल लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब करने सहित घंटी ऑल करने भूलि देरी नक आरंभ करवा कौन। जय जगन्नाथ नंबर 1 ग्रीष्म प्रवाह को नजर रखी राज्य सरकार को घोषणा राज्य में एप्रिल 2 रु सकाळुआ स्कूल एप्रिल 2 तारिख आरंभ हो सकाळिया स्कूल ग्रीष्म प्रवाह को आखिरे रखी सकाळुआ स्कूल खोलिबा को घोषणा कले राज्य सरकार प्रेसमिट करी सूचना देइचंती राजस्व मंत्री सुरेश पुजारी ग्रीष्म प्रवाह को आखिरे रखी राज्य सरकार अंशुघातर मुकाबिला करबा पाई संपूर्ण प्रस्तुत अछंती विद्यालय समेत सबु स्थान रे पर्याप्त परिमाणर पानीय जल मौजूद रखिबा को निर्देश दिया सरकार जीरो कैजुअलिटी उपरे गुरुत्व देउछंती यहाँ को आखिरे रखी आवश्यक समस्त पदक्षेप नियाजिबो बोली कहचंती राजस्व मंत्री। नंबर 2 राज्य रे कालबैशाखी संभावना 5 जिला को ऑरेंज वार्निंग आज राज्य में कालबैशाखी यार प्रभाव रे बिजुली और घड़घड़ी सह वर्षार संभावना अच्छी बालेश्वर भद्रक केन्दुझर मयूरभंज और केन्द्रापड़ा रे घड़घड़ी सह वर्षा हेब एसबु जिला पाई ऑरेंज वार्निंग जारी होछि 40 रु 50 किलोमीटर बेगरे पवन भी बहिब बोली पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि। आज सुंदरगढ़ जाजपुर ढेंकानाल झरसुगुड़ा संबलपुर बरगढ़ सोनपुर बौद्ध अनुगुल और देवगढ़ रे 30 रु 40 किलोमीटर बेगरे पवन बहिबा सह बिजुली और घड़घड़ी वर्षा हो पारे एथिपाई येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग। सुंदरगढ़ केन्दुझर मयूरभंज बालेश्वर जाजपुर ढेंकानाल भद्रक और केन्द्रापड़ा रे स्वल्परू मध्यम धरणर वर्षा हो पारे झारसुगुड़ा संबलपुर बरगढ़ सोनपुर बौद्ध अनुगुल और देवगढ़ रे मध्य स्वल्परू मध्यम धरणर वर्षा हेब बोली पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि। 21 तारिख शुक्रवार दिन मयूरभंज केन्दुझर सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा संबलपुर अनुगुल और ढेंकानाल रे वर्षा और घड़घड़ीर संभावना रही 50 रु 60 किलोमीटर बेगरे पवन भी बहिब। नंबर 3 सुभद्रा योजना को नहीं उपमुख्यमंत्री का बड़ घोषणा मार्च 31 पर 1-to-1 सर्वे सुभद्रा योजनार द्वितीय किस्ती टंका नहीं एक घोषणा करिसेंती उपमुख्यमंत्री प्रभाती परिड़ा सुभद्रा द्वितीय किस्ती 1 लाख महिला वंचित होइथिबा नहीं से सूचना देछंती मार्च 31 तारिख पर सुभद्रा सर्वे कराजिबो उपमुख्यमंत्री प्रभाती परिड़ा कहवा अनुसार राशन कार्ड और आय तालमेल अभाव 1 लाख महिला वंचित होइछंती प्रथम किस्ती पाइछंती मात्र आय वृद्धि दर्शाई राशन कार्ड फेराइछंती किए गाड़ी किनिछंती किए 5 एकर जमी न थाई अधिक धान मंडी रे देइछंती तबे ये नै मार्च 31 पर 1-to-1 सर्वे कराजिबो प्रभाती राखी पूर्णिमा रे वंचित योग्य हिताधिकारी द्वितीय किस्ती पाइबे मार्च 31 पर्यंत जो मानकु 21 होइथिबो आवेदन करि पारिबे तबे सर्वे रो समस्त सत्य सामना को आसीबो सेमानक विरोध रे कार्यानुष्ठान मध्य निया जाई पारे। नंबर 4 बेसी खरा हेले अंगनबाड़ी छुट्टी घोषणा कले मंत्री ताती अधिक बढ़िले छुट्टी हेब अंगनबाड़ी छोट पिलांक पाई होम डिलीवरी हेब रंधा खाद्य सूचना देले मंत्री सुरेश पुजारी अंशुघात मुकाबिला पाई सरकार को पक्षरु एक प्रकार निष्पत्ति निया जाइथिबा कहिले विपर्यय परिचालना मंत्री सुरेश पुजारी। नंबर 5 आईपीएल 2025 काउंटडाउन मुंबई इंडियंस घोषणा कला नुआ कैप्टेन आईपीएल 2025 काउंटडाउन मुंबई इंडियंस घोषणा कला नुआ कैप्टेन हार्दिक स्थान में सूर्य कुमार यादव संभाळिबे कमांड इंडियन प्रीमियर लीग 2025 सीजन 22 मार्च रे कोलकाता रे आरंभ हेबो फाइनल मैच 25 मे रे खेला प्रथम मैच कोलकाता नाइट राइडर्स एवं रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु मध्य रे ईडन गार्डन ले खेला आईपीएल आरंभ हेबा पूर्व मुंबई इंडियंस फ्रांचाइज यार उद्घाटनी मैच पई नूतन अधिनायक नाम घोषणा करछि से हार्दिक पांड्या स्थान में सूर्य कुमार यादव को कमांड देछि गत सीजन ले स्लो ओवर रेट जोगु पांड्या ऊपर एही प्रतिबंधक लगा जाइथिला। नंबर 6 एणिकी हॉस्पिटल सब घरे पहुंचाइबे सरकार आरंभ हेबो 109 सेवा शब बहिबाकू आउ हेबनी असुविधा हॉस्पिटल घर को शब आनिबारे आउ लोके हेबेनी हैरान मागणारे शब को हॉस्पिटल घर को पठाजिब 109 आम्बुलांस रे मागणारे शब बहिबे सरकार विभिन्न अंचल रे शब बहिबा पाई लोकों को नाना प्रकार कष्ट करबा को पड़ुथिला एणिके ए सब कष्ट आ भोगिबा को पड़िबो नाही सरकार को तरफरु ए मागणा सेवा आरंभ कराजिब तेबे केबे ठारू राज्य सरकार सेवा आरंभ करिबे से नहीं कौनसी सूचना मिली नहीं।
नंबर 7 रत्नभंडार कमिशन को रिपोर्ट स्पष्टीकरण रखिबाकू हाईकोर्ट को निर्देश। श्रीमंदिर रत्नभंडार कमिशन को रिपोर्ट सार्वजनीन हेब कि नहीं एबे भी द्वंद्व जारी रही। ओडिशा हाईकोर्ट रे होइथिबा जनस्वार्थ मामलार गतकाली शुणाणी होछि। राज्य सरकार देइथिबा दुईटी सत्यपाठ रे रिपोर्ट सार्वजनीन हेब कि नहीं से नहीं भिन्न भिन्न तथ्य रही। तेणु यहाँ उपरे स्पष्टीकरण रखिबाकू राज्य सरकार को हाईकोर्ट निर्देश दैछंती। सेपटे कोर्ट रे शुणाणी बेले आवेदनकारी दिल्ली बराळ पक्ष रखिछंती। रत्नभंडार चाबी हजिबा प्रसंग रे जस्टिस रघुवीर दास को रिपोर्ट सार्वजनीन करबा पई सरकार नीरव रहिछंती। रिपोर्ट उपयुक्त समय रे विधानसभा रे उपस्थापित न हेबारु आईनजीवी श्री बराळ हाईकोर्ट को द्वारस्थ होइछंती। आसंता सप्ताह रे मामलार परवर्ती शुणाणी हेबो। नंबर 8 महाकाशरू फेरिले सुनीता विलियम्स। प्रधानमंत्री कहले यह संघर्ष समर्पण एवं साहसर उदाहरण। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारतीय वंशोद्भव महाकाशचारी सुनीता विलियम्स एवं तांको दलर सफल प्रत्यावर्तन उपरे खुशी व्यक्त करिसेंती। मोदी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स रे एक पोस्ट शेयर कर लिखिसेंती, वेलकम क्रू 9 पृथ्वी आपनको मिस करुथिला। प्रधानमंत्री मोदी यहाकू साहस साहसिकता एवं अखंड मानवीय मनोभावर परीक्षा बोली कहते। मोदी आहुरी कहते सुनीता विलियम्स एवं क्रू 9 महाकाशचारी माने पुणी थरे प्रमाण करछंती जे निष्ठा एवं धैर्यर प्रकृत परिभाषार अर्थ कौन। प्रधानमंत्री महाकाश गवेषणा को केवल एक वैज्ञानिक सफलता नुहे बरं मानव क्षमतार सीमा अतिक्रम करने बड़ स्वप्न देखा एवं से गुड़ी पूरण कर साहस रखा एक प्रेरणा बोली वर्णना करथिले। सुनीता विलियम्स को जड़े आदर्श एवं प्रेरणा भाव में वर्णना करी से कहते। नंबर 9 मुख्यमंत्री को भेटिले नवंक परिवार। प्रकृत दोषी को धराजिब प्रतिश्रुति देले मुख्यमंत्री। लोकसेवा भवन परिसर में मुख्यमंत्री मोहन माझी को भेटिले नवदास का परिवार सदस्य। स्वर्गत दास का पत्नी मिनती दास मुख्यमंत्री को भेटी तांको स्वामी हत्याकांडर तदंत संपर्क में आलोचना करिसेंती। एही आलोचना समय तांको कन्या पूर्वतन विधायिका दीपाली दास और पुत्र विशाल दास मध्य उपस्थित थिले। पूर्वतन स्वास्थ्य मंत्री नवदास हत्यार सीबीआई तदंत नहीं मुख्यमंत्री मिनती आलोचना करथिले। सीबीआई तदंत पाई मुख्यमंत्री को लिखित भावे नवंक परिवार जणाइथिले। नवदास हत्याकांड संपर्क में उचित तदंत कराई प्रकृत दोषी को आईन अनुसार दृष्टांतमूलक दंड विधान कराजिबो बोली मुख्यमंत्री सेमानंकु भरोसा देइथिले। नंबर 10 अमित शाह को ओडिशा गस्त कार्यक्रम बातिल। 21 मार्च संध्यारे ओडिशा आसीथांते। केंद्र स्वराष्ट्र मंत्री अमित शाह को ओडिशा गस्त कार्यक्रम बातिल। संबलपुर भुवनेश्वर थिला कार्यक्रम। 21 तारिख संध्यारे ओडिशा आसीथांते अमित शाह। 21 तारिख रे अमित शाह झारसुगुड़ा एयरपोर्ट रे ओह्लाइबार कार्यसूची थिला। राति रे शाह एमसीएल गेस्ट हाउस रे रही थांते। 22 तारिख सकाळे समलेई दर्शन परे पीएडी पड़िया रे विभिन्न उन्नयनमूलक कार्यक्रम शिलान्यास उद्घाटन करिबार कार्यक्रम रहितला। सेदिन संध्यारे अमित शाह पुरी गस्त करी रात्रि जापन करिथांती। 23 तारिख सकाळे श्रीमंदिर जाई जगन्नाथ दर्शन करिथांते। एहा परे खोर्धा जिला जटणी रे भारतर द्वितीय फॉरेंसिक यूनिवर्सिटीर शिलान्यास करिबार कार्यक्रम रहितला। एहा परे सेही दिन दिल्ली फेरी जाइथांते अमित शाह। एने सूचना देथिले राज्य बीजेपी सभापति मनमोहन सामल। नंबर 11 जेपी नड्डा एवं चंद्रबाबू नायडू को साक्षात कले बिल गेट्स। स्वास्थ्य सेवा एआई उपरे हेला आलोचना। माइक्रोसॉफ्टर सह प्रतिष्ठाता एवं समाजसेवी बिल गेट्स बुधवार केंद्र स्वास्थ्य मंत्री जेपी नड्डा एवं आंध्र प्रदेश मुख्यमंत्री एन चंद्रबाबू नायडू को साक्षात करछंती। एही समय स्वास्थ्य सेवा प्रजुक्ति एवं विकास रे सहयोग नै आलोचना होइथिबा जणा पड़िछि। नड्डाଙ୍କ सहित साक्षात समय भारत सरकार एवं बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन मध्य स्वास्थ्य क्षेत्र में चलिथिबा सहभागिता विषय आलोचना करछंती बिल गेट्स। जेपी नड्डा भारत में मातृ स्वास्थ्य टीकाकरण एवं परिमल व्यवस्था रे उन्नति आनिबा पई फाउंडेशन प्रयास को प्रशंसा करछंती। समस्त नागरिकों पाई सुलभ गुणात्मक स्वास्थ्य सेवा निश्चित करबा पई आमे हमर सहयोग बुझापना पत्र को नवीकरण करने को अपेक्षा करुछु बोली एक्स रे लिखिचंती जेपी नड्डा। नंबर 12
ट्रम्प पुटिन मध्य 2 घंटार आलोचना व्हाइट हाउस कहला कथबार्ता सकारात्मक रही। अमेरिका राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रम्प और रूस राष्ट्रपति व्लादिमीर पुटिन मध्य 2 घंटार गुरुत्वपूर्ण आलोचना होची। एही आलोचना उपरे सारा दुनिया रे नजर अछि। अमेरिका पक्षरु दिया जाइतिबा 30 दिनर युद्ध विरति प्रस्ताव को यूक्रेन सहमति देछि, किंतु रूस एबे भी किछि शर्त रे अटकी रहिछि। तेबे व्हाइट हाउस पक्षरु एही आलोचना को सकारात्मक बोली कहा। राष्ट्रपति सहायक और व्हाइट हाउस रो डेप्यूटी चीफ ऑफ स्टाफ कहते दुईक मध्य एक सार्थक आलोचना होची। तेबे एही कथबार्ता उपरे व्हाइट हाउस किंबा क्रेमलिन पक्षरु विस्तृत भावे कौनसी सूचना दिया जाय नाही। आलोचना पूर्वरु ट्रम्प संकेत देइथिले जे पुटिन सह सही सब क्षेत्र और बिजुली प्लांट उपरे आलोचना करिवे जहां रूस कब्जा रे रहिछि। पुटिन सह आलोचना करबा पूर्वरु अमेरिका प्रशासन युद्ध विरति योजना रे यूक्रेन को राजी कराइबारे सफल होइथिला। नंबर 13 राजस्व मंत्री घोषणा दिन 11 अपराह्न 3टा पर्यंत श्रमिकों काम बंद। ग्रीष्म प्रवाह को दृष्टि रे रखी राज्य सरकार गुरुत्वपूर्ण निष्पत्ति नेइछंती। दिन 11 अपराह्न 3टा जाए श्रमिक मानक काम बंद रहिबो। सेहीपरि अघोषित बिजुली काट हेबो नाही। दिन 11 अपराह्न 3टा और राति रे विद्युत काट हेबो नाही। खिलाफ कले मालिकों विरुद्ध रे कार्यानुष्ठान नियाजिबो। एही निर्देश दैछंती राजस्व और विपर्यय परिचालना मंत्री सुरेश पुजारी। राजस्व और विपर्यय परिचालना मंत्री सुरेश पुजारी कहते जे बन्या और बात्या भली ग्रीष्म प्रवाह रे भी जीरो काजुआलिटी लक्ष्य रखा जाइछि। सेथिपाई आसंता 2 तारिख ठारू सकाळ 7टारू 9टा जाए अंगनवाड़ी केन्द्र चलिबो। ताती बढ़िले अंगनवाड़ी केन्द्र छुट्टी सहित छुआंक पई होम डिलीवरी कराजिबो खाद्य। नंबर 14 मयूरभंज रे प्रतिष्ठा हेबो आयुर्वेदिक मेडिकल कॉलेज। ओडिशार मयूरभंज जिले में राज्य सरकार एक आयुर्वेदिक मेडिकल कॉलेज स्थापन करेंगे। बुधवार विधानसभा रे स्वास्थ्य मंत्री मुकेश महालिंग यह प्रकाश करछंती। ओडिशार मयूरभंज जिले में एक आयुर्वेदिक मेडिकल कॉलेज प्रतिष्ठा हेबो। राज्य सरकार ए संपर्क में आवश्यक पदक्षेप नेउथिबा मंत्री गृह रे कहछंती। मंत्री अनुसार ओडिशा रे खाली पड़िथिबा डाक्तरी पदवी पूरण पाई राज्य सरकार प्रक्रिया आरंभ करछंती। सरकार सोमवार राज्य रे 5248 MBBS डाक्तरों नियुक्ति पाई एक विज्ञापन जारी करिसेंती। वर्तमान राज्य रे 34,000 शଯ୍यार आवश्यकता सत्वे मोट 16,918 हस्पिटाल शଯ୍या अछि। आगामी दिन में सरकार 17,000 नूतन हस्पिटाल शଯ୍या व्यवस्था करिवे मंत्री प्रकाश करिसेंती। नंबर 15 टोल टैक्स संपर्क में सरकार एक नूतन नीति आनिबे। टोल टैक्स संपर्क में केंद्र सड़क परिवहन एवं राजपथ मंत्री नितिन गडकरी एक खुशी खबर देइछंती। बुधवार राज्यसभा से कहते जे टोल टैक्स को नहीं सरकार एक नुआ नीति आनिबे। लोक मैंने एथिरे किछि आराम पाइबे। एथिसह से कहते जे रास्ता निर्माण में सरकार बहु अर्थ खर्च करुछंती, तेणु टोल टैक्स संग्रह करने आवश्यक। से कहते जे आसाम रे सरकार 3 लाख कोटी टंका खर्च करने को योजना करुछंती, किंतु तथापि आमे बहुत यत्नवान। आमे केवल 4 लेन विशिष्ट रास्ता रे टोल चार्ज करुछु एवं 2 लेन विशिष्ट धातव रास्ता रे नुहे।